सबसे पहले तो आप इस आवाज़ को सुनिए। ये आवाज़ तब आती है जब आपके ब्रेक शूज़ या फिर ब्रेक पैड है वो चिपकने लग जाते हैं, और ये मोस्टली तब होता है जब उनके अंदर पानी चला जाता है और कुछ टाइम के बाद में जब आप उस बाइक को चलाते हैं तो उसमें एक तरह से जंग लग जाता है। उसकी वजह से उसके अंदर जो ब्रेक शूज़ या ब्रेक पैड है वो चिपकने लग जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में कभी भी आपको हार्ड ब्रेकिंग एकदम से यूज़ नहीं करनी चाहिए। स्टार्टिंग में आप जब बाइक चलाओ थोड़ा सा, तो उसमें बिल्कुल धीरे धीरे आप थोड़ा सा ब्रेक यूज़ करो, धीरे धीरे ये जो आवाज़ है वो ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद आप अपने हिसाब से नॉर्मली ब्रेक यूज़ कर सकते हो, लेकिन तब तक एकदम से हार्ड ब्रेकिंग आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है, अदरवाइज आपका जो टायर है वो लॉक हो जाएगा और आप गिर सकते हो। तो ये ध्यान रखना है, इस तरह की जब भी आवाज़ आती है तो सबसे पहले अपने ब्रेक को ठीक कर लेना, उसको सही कर लेना जो आवाज़ आती है उस चीज़ को।